नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अभिषेक ला चुका हूँ आपके लिए एक नया वीडियो। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कहर के ऊपर। दोस्तों, अभी भारत में कफ सिरप का कहर चल रहा है, जिससे 16 बच्चों की मौत हो चुकी है। दोस्तों, ये बहुत ही दुख की बात है। दोस्तों, इसका शुरुआत हुआ था मध्य प्रदेश से, और अभी लगभग मध्य प्रदेश और राजस्थान का बात करें मिला के तो 16 बच्चे की मौत हो चुकी है, और लगभग बहुत बच्चे अभी बीमार भी हैं। दोस्तों, हुआ कुछ ऐसा था, एक मध्य प्रदेश की फैमिली थी, जो कि अभी मौसम अभी खराब मतलब चेंज हो जा रहा है जल्दी से जल्दी, तो बच्चे को सर्दी जुकाम हो जाते हैं। तो डॉक्टर के पास जाते हैं, उसके डॉक्टर यहाँ से एक सिरप लेके आते हैं, जो कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजम जो है उसके द्वारा मतलब रजिस्ट्रेशन नहीं था, यानी कि वो डुप्लीकेट सिरप था। वो बच्चे वो पी लेता है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। और दोस्तों, एक ही केस नहीं, लगभग 16 लोग की इससे मौत हो चुकी है। तो इस मौत हुई है, बहुत ही दुख की बात है। तो इस मौत ना बढ़े, इसके लिए हमें कुछ करना पड़ेगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करें इससे पहले मैं आपको बोल दूं, चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। तो दोस्तों, अभी कुछ समय से बच्चों के मौत पे जांच चल रहा है, और जांच में दोस्तों सामने आया है, जो बच्चे मर जा रहे हैं उसका जो जो सिरप पिए हैं उसमें कुछ ऐसा चीज़ मिल रहा है ना, आप सोच उसको जानेंगे तो आप एकदम आश्चर्य हो जाएंगे। दोस्तों, उसमें डाइथिलीन नामक एक केमिकल मिल रहा है, और इथेलिन नामक, जो कि दोस्तों बहुत ही जहरीला केमिकल है। इसका उपयोग दोस्तों औद्योगिक केमिकल मतलब कि एक तरह से फैक्ट्री लाइन में इसका उपयोग किया जाता है, लेकिन ये अभी एक सिरप में मिला है। दोस्तों, इसका उपयोग पेंट और एंटी फ्रीज बनाने में किया जाता है। सोच लीजिए, इतना खतरनाक केमिकल आपको सिरप में मिल रहा है, और इससे हो कुछ ऐसा रहा है दोस्तों, इस सिरप को बच्चे पी रहे हैं तो उनका लीवर और किडनी फेल हो जाने के कारण उनकी मौत हो जा रही है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजर ने भी एक नियम निकाला है कि इस प्रकार की दवाई का उपयोग ना हो, लेकिन तब भी छुपके से दवाई का उपयोग हो जा रहा है। दोस्तों, ऐसा हो कैसे रहा है, मैं इसको पूरा आपको क्लियर कर दे रहा हूँ। दोस्तों, हो कुछ ऐसा रहा है कि जो सस्ती जो छोटे कंपनी है और पंजीकृत नहीं है, वो पैसे कमाने के लिए डुप्लीकेट कफ सिरप बना रहे हैं। वो मतलब ग्लिसरीन होता है ना, जो कफ सिरप में बनाने के लिए उपयोग किया जाता है, जो शुद्ध ग्लिसरीन उपयोग करते हैं, जिससे कफ सिरप ओरिजिनल बनता है। लेकिन जो छोटे अभी कंपनी है, वो अपने कमाई के लिए डुप्लीकेट ग्लिसरीन यूज करें, जो सस्ता में पड़ता है, जिससे उनका जो कफ सिरप है वो सस्ता बन जा रहा है और उनके फायदे हो रही है। और ये जो ग्लिसरीन डुप्लीकेट डाल रहे हैं, जिससे उसमें कफ सिरप में ना डाइथिलीन नामक एक केमिकल बन जा रहा है, जो कि शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। और ये जो जहरीला कफ सिरप है दोस्तों, बिना इसका बैच चेक किए ये बाजार में पहुंच जा रहा है, जिससे बच्चों की मौत हो जा रही है। दोस्तों, ये बहुत ही एक तरह से गलत हो रहा है। जो कंपनी है अपने कमाई के लिए गलत गलत काम कर रहे हैं। और आप सोचेंगे कि अब सरकार क्या कर रही है। दोस्तों, सरकार भी बहुत कर रही है। सरकार ने एक नया नियम निकाला है, जो कंपनियां हैं जो डुप्लीकेट कप सिरप बना रही उनकी सारी मतलब जो रजिस्ट्रेशन थी उसे बैन कर दिया गया, और एक नया गाइडलाइन लाया है। सरकार ने एक नया गाइडलाइन लाया है कि जो भी नए कप सिरप आएंगे, फार्मा कंपनी को लॉन्च करने से पहले उसे नेशनल नेशनल ड्रग्स टेस्टिंग लैब में चेक करवाना होगा, और टेस्टिंग में पास होगा तब जाके वो मार्केट में बेच सकते हैं। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी एक नियम निकाला है कि अब माता पिता को भी थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा, मतलब दवाई लेने समय बैच और मैन्युफैक्चरिंग डेट देख कर ही लेना पड़ेगा, और अब डॉक्टर का सलाह से ही लेना है। दोस्तों, ये सरकार ने भी नियम निकाला जो अच्छा है, जिसका पालन करेंगे तभी जाके रुकावट होगा। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजर ने भी नियम निकाला, इसका भी करना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों, ये सरकार और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजम जो करेगा वो तो करेगा ही, लेकिन माता पिता को भी कुछ चीज़ के ध्यान देने पड़ेंगे। दोस्तों, आपके घर में बच्चे हैं छोटे छोटे, तो मैं आपको कुछ चीज़ बताऊंगा जो कि आपको पालन करना पड़ेगा। जब भी छोटे बच्चों की तबीयत खराब होती है, तो आपको खुद डॉक्टर नहीं बनना है, बल्कि आपको डॉक्टर के पास ले जाना है, और डॉक्टर जो सलाह देता है उसके बाद आपको काम करना है। और दोस्तों, दूसरा, जब भी कोई सिरप ले या उसका कलर या फिर उससे बदबू आती है तो उसे तुरंत फेंक दे, या फिर किसी सस्ती सिरप के पीछे ना पड़े, क्योंकि वो बहुत ही जहरीला सिरप हो सकता है। कभी भी दोस्तों कोई नए ब्रांड का सिरप आपको मिले या फिर मिले तो उसका ब्रांड बैच चेक करें और डॉक्टर की सलाह लें, तभी उसका उपयोग करें। और सिरप पीने के बाद बच्चे को उल्टी या फिर सुस्ती या फिर पेशाब कम लगे
तो आपको बच्चे को तुरंत अस्पताल में करना है, क्योंकि यही जो लक्षण है दोस्तों, अभी जो 16 बच्चे मरे उनमें पाया गया है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान देना पड़ेगा दोस्तों। आपकी छोटी सी लापरवाही एक बच्चे की जान ले सकता है दोस्तों। आजकल हो कुछ ऐसा रहा है, माता पिता कर कुछ ऐसे है, बच्चे का थोड़ा भी तबीयत खराब हो रहा है तो डॉक्टर के पास नहीं ले जा रहे हैं, जबकि वो मेडिकल के जा रहे हैं, बोल रहे हैं कि मुझे सिरप दो, बच्चे को सर्दी हो है, वो पिला दे रहे हैं, डॉक्टर का सलाह नहीं ले रहे हैं, जिससे बच्चे को बहुत सारी दिक्कत झेलना पड़ रहा है दोस्तों। मैं आपको जो भी वीडियो बताया हूँ आप इसको पालन करें, ताकि आने वाले बच्चों को नुकसान ना हो। और आपका दोस्तों, आप वीडियो को इतना शेयर कीजिए कि दूसरे माता पिता को दिक्कत ना हो। जय हिंद दोस्तों। मेन चीज मैं बोलना भूल ही गया था, उसके लिए सॉरी दोस्तों। आपको कहीं पे भी डुप्लीकेट दवाई या सिरप दिखे तो आपको डरना नहीं है, आपको हेल्थ डिपार्टमेंट में कंप्लेन करना है, ताकि दूसरे लोग को समस्या ना हो दोस्तों। मैं इतना ही बोलना चाहता था, लेकिन मैं जो भी थोड़ा सा बोला हूँ ये बहुत लोगों की जान बचा सकता है, तो आपको इस चीज़ को पालन करना है। और दोस्तों, वीडियो को इतना शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी सतर्क हो सके। एक बार फिर से दोस्तों, जय हिंद, नमस्कार।